हाय गाइस, वेलकम बैक। आपका अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है। अगर आपका आईफोन आपको लो साउंड प्रोवाइड करता है कॉलिंग के टाइम या म्यूज़िक के टाइम, जब आप कोई भी म्यूज़िक प्ले करते हो तो आपको कम आवाज़ देखने को मिलती है, या कोई भी कॉल आपके आईफोन पे रिसीव हो रही है तो उस टाइम के ऊपर आपकी जो रिंगटोन है वो काफ़ी लो साउंड प्रोड्यूस कर रही है, तो इन इश्यूज़ को आप कैसे फिक्स कर सकते हो iOS 17 के अपडेट में या iOS 16 के अपडेट में, इस वीडियो में आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स आपको मैं शेयर करने वाला हूं जो कि आपकी मदद करेंगी, जो कि आपकी साउंड है लो उसको फिक्स करने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज आज के इस वीडियो को। सबसे पहले आपको सेटिंग्स को ओपन करना है, तो साउंड एंड हैप्टिक्स के ऊपर टैप करके देखो कि कहीं आपकी जो रिंगटोन की अलर्ट साउंड है वो आपकी डिक्रीज तो नहीं है। आपको इसे फुल के ऊपर सेट करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर फुल के ऊपर सेट कर रखी है। उसके बाद बात आती है आपके आईफोन की जो स्पीकर्स हैं वो कहीं इसमें कचरा तो नहीं पड़ा है या वो आपको इसीलिए कम साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं। यहाँ पर आपको मेक श्योर करना है कि आपके जो स्पीकर्स हैं, स्पीकर ग्रिल्स, वो बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। तो इनको क्लियर कैसे कर सकते हो? यहाँ पर तो दो मेथड्स हैं इन आईफोन की ग्रिल्स को क्लियर करने के। तो यहाँ पर आपको अपनी सफारी ब्राउज़र को ओपन करना है, जो कि एक बिल्कुल फ्री मेथड है। तो यहाँ पर आपको टाइप करना है फिक्स माई स्पीकर। तो यहाँ पर जैसे टाइप करोगे फिक्स माई स्पीकर तो आपके सामने ये वेबसाइट शो करेगा फिक्स माई स्पीकर। तो इसको आपने ओपन करना है। तो यहाँ पर आपको पुश बटन देखने को मिलेगा और ये बहुत ही ज़्यादा जो है साउंड प्रोड्यूस करता है, जिसके साथ आपका जो भी कचरा होगा, वाटर ड्रॉप्स होंगी आपके स्पीकर ग्रिल्स में, वो एकदम से प्रेशर को यूज़ करके बाहर निकल जाएंगी। तो इसलिए आपको इस बटन के ऊपर टैप करना है। आपको बहुत ही ज़्यादा लाउड और बहुत ही ज़्यादा तीखी साउंड आपको देखने को मिलेगी इस वीडियो में। जैसे कि मैं यहाँ पर सिंगल टैप करता हूँ, तो आपने अभी सुना ये जो साउंड है काफ़ी ज़्यादा प्रेशर प्रोड्यूस करती है, इसीलिए ये जो साउंड है आपके स्पीकर्स को साफ़ करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। इसीलिए आपको इस मेथड को भी ज़रूर यूज़ करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि आपके अगर स्पीकर्स में कचरा है तो वो आप अपने टूथब्रश को लेकर या पेट्रोल को लेकर साफ़ कर सकते हो, जिसके साथ आपके जो स्पीकर ग्रिल्स हैं वो कम्प्लीटली साफ़ हो जाएंगे, नए जैसे हो जाएंगे। उसके बाद अगर आपको कॉलिंग के टाइम के ऊपर बहुत ही शोर शराबा देखने को मिलता है बैकग्राउंड में, किसी और बंदर के बैकग्राउंड में, या उसको आप फिक्स करने के लिए आप कैसे फिक्स कर सकते हो? सिंपली आपको अपनी फ़ोन की एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पर आपको किसी एक पर्सन को कॉल लगानी है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एक ऑप्शन, ये जो माइक मोड का ऑप्शन है, इसको अपने वॉइस आइसोलेशन के ऊपर सेट करना है। जब आप इस मोड को यूज़ करोगे तो बैकग्राउंड में कोई भी नॉइस आपको सुनाई नहीं देगी, इसीलिए आपको इस मोड को जरूर यूज़ करना है वाइल कॉलिंग। अगर आपको कॉलिंग में डिस्टर्बेंस देखने को मिलती है तो ये कुछ टिप्स हैं, काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हैं, जिसके साथ आप अपने स्पीकर्स के इश्यूज़ को फिक्स कर सकते हो अपने आईफोन्स में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दें, अपने चैनल को भी जो सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। सो गाइज थैंक्स फॉर वॉचिंग।